सरकार और अधिकारियों के बीच झगड़ा अभी तक खत्म नहीं हो सका, जिसकी वजह से अधिकारी अब भी मंत्रियों की बैठक में नहीं जा रहे। आलम यह है कि ना तो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल सचिवालय जा रहे हैं और न ही जनहित से जुड़े मसलों पर कोई कैबिनेट की बैठक बुलाई गई। अरुण जेटली मानहानि मामले में आपके बागी नेता कुमार विश्वास की भी सुर बदल गए हैं। कुमार विश्वास ने इस मामले में माफी मांगने का संकेत देते हुए अदालत से कहा कि वो भी इस मामले को आगे नहीं बढ़ाना चाहते। हालांकि इस मामले में माफी मांगने से पहले कुमार विश्वास अरविंद केजरीवाल की गवाही चाहते हैं। पूर्वी दिल्ली इलाके में एशिया की सबसे बड़ी गारमेंट्स की मार्केट गांधीनगर एसडीएम की निगरानी में गांधीनगर की सड़क पर हुए अवैध कब्जे और निर्माण पर बुलडोजर चलाया गया। कार्रवाई के दौरान विरोध को देखते हुए भारी पुलिस बल तैनात किया गया था, लेकिन हल्के विरोध के अलावा कोई बड़ी घटना नहीं हुई। गुरुवार को नॉर्थ एमसीडी ने जामा मस्जिद के आसपास हुए अतिक्रमण को हटाया। जामा मस्जिद के आसपास सौंदर्यकरण को बढ़ावा देने के मकसद से यहां पौधे लगाए गए और कूड़ेदान भी रखे गए। यहां फुटपाथ पर कई तरह की दुकानें लगती थी और लोगों की गाड़ियां खड़ी होती थी। राजधानी दिल्ली लगातार क्राइम कैपिटल बनती जा रही है। ताजा मामला दिल्ली के जहांगीरपुर इलाके का है, जहां 2 बाइक सवार 6 बदमाशों ने अपने भाई के साथ स्कूटी पर लड़की के साथ छेड़छाड़ की और लड़की को जबरदस्ती अपने साथ ले जाने की कोशिश की। केजरीवाल सरकार में परिवहन मंत्री कैलाश गहलोत को कॉन्ट्रैक्ट पर रखे कर्मचारियों की ट्विटर पर लिखी गई नाराजगी इतनी नागवार गुजर रही है कि उन्होंने कार्रवाई के आदेश जारी कर दिए हैं। अब डीटीसी का पूरा महकमा उन कर्मियों की पहचान में लगा है जिन्होंने ट्विटर पर समान काम के लिए समान वेतन की मांग उठाई। करावल नगर और घोंडा में प्रस्तावित लैंडफिल साइट पर एनजीटी में अगली सुनवाई 21 मई के दिन होगी। एनजीटी ने आज सुनवाई के दौरान सभी संबंधित पक्षों को स्टेटस रिपोर्ट जमा कराने के आदेश दिए। याचिकाकर्ता कपिल मिश्रा ने केजरीवाल सरकार पर मामले में कोई वकील एनजीटी नहीं भेजने पर दोहरे चरित्र का आरोप लगाया। एनटीपीसी के कर्मचारी 48 घंटे के उपवास पर, किसी ने नहीं ली कर्मचारियों की सुध। कर्मचारियों ने सरकार को दी चेतावनी, नहीं मानी मांगे तो 2 जून से जाएंगे अनिश्चितकालीन हड़ताल पर। दिल्ली पुलिस के हत्थे चढ़े 2 शातिर चेन स्नैचर। पुलिस ने स्नैचर्स का पीछा कर पकड़ा। स्नैचर्स के पास एक देसी कट्टा। पुलिस ने करीब 15 केस सुलझाने का किया दावा। पूरे देश तक बिजली पहुंचाने का दावा चर्चा में है, लेकिन राजधानी दिल्ली में ही एक जगह ऐसी है जहां निजी बिजली वितरण कंपनी या यूं कहें कि सरकार ने कनेक्शन देने से इनकार कर दिया। ईस्ट गोकुलपुर की कई जगहों में इसलिए बिजली नहीं मिल रही क्योंकि विवाद यूपी दिल्ली सीमा का है। मामले में आम आदमी पार्टी ने इलाके से वोट तो खूब बटोरे, लेकिन सरकार ने हाथ खड़े कर लिए हैं।